कर्ण कीर्ति, गुड आफ्टरनून। हम दूसरी बार इस चैनल पे मिल रहे हैं और आज हम बात करेंगे अग्निपथ स्कीम की, जो बहुत ही रेलिवेंट इशू है तीनों सर्विसेज के लिए, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स के लिए। और ये स्कीम एक्चुअली आज ही लॉन्च हुई है और इस साल 46,000 अग्निवीर इंडक्ट किए जाएंगे। और जो जैसा मैंने देखा ओवरऑल फ्रेमवर्क, जैसा मैंने इस स्कीम का देखा, तो उसमें मुझे कोई मेजर इशू फाइनेंशियली नहीं दिख रहा है, इन द सेंस कि दिस स्कीम इज एंड शुड बी अट्रैक्टिव टू द यूथ ऑफ इंडिया। यू नो, फाइनेंशियली कोई इशू उसका नहीं है। आर्मी का जो एज प्रोफाइल है ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम वो भी कम हो जाएगा। राइट नाउ इट इज 32, इट विल कम डाउन टू 26, देयर इज नो डाउट अबाउट इट। अब मैं आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। आज जब मैंने ये स्कीम लॉन्च हुई तो एक कर्नल पांडे हैं एंड ही इज कमांडिंग ए आरटी यूनिट, ऑफकोर्स ये सब अनऑफिशियल है फीडबैक। सो देन ही सेड दैट यू नो ओवरऑल अगर आप देखें तो जो 4 साल का पीरियड है उसमें लगभग 6 महीने तो ट्रेनिंग में निकल जाएंगे, एंड फॉर 3 ईयर्स प्लस 6 मंथ्स दिस अग्निवीर विल बी अवेलेबल इन द यूनिट। सो दैट इज वन पॉइंट ही सेइंग। तो उसमें एक तो यूनिट के साथ उसका एफिलिएशन कितना होगा, दूसरी बात टेक्निकल एक्सपर्टाइज कितनी डेवलप होगी, और तीसरी बात व्हाट ही सेड वाज कि जो सीआई ऑप्स हैं वहाँ पे एक बड़े ट्रेंड सोल्जर की जरूरत पड़ती है, तो उसमें अग्निवीर कैसे अपने आप को फिट करेगा। तो ये मेरा ओपनिंग कॉन्टेक्स्ट है। अब मैं जानना चाहूँगा कि आपका इस स्कीम के बारे में क्या ओपिनियन है, एंड देन वी ओपन अप द डिस्कशन। ओवर टू यू। गुड आफ्टरनून सर। सर आई आल्सो पर्सनली फील कि दैट पीरियड ऑफ 4 इयर्स इज लेस फॉर दीज अग्निवीर्स। इन माय ओपिनियन वुड हैव बीन बेटर इफ वी हैव केप्ट दिस पीरियड फॉर 5 इयर्स और 6 इयर्स। 6 इयर्स वुड हैव बीन मच बेटर, इवन 5 इयर्स लाइक इट इज फॉर एसएससी ऑफिसर्स, दैट वुड हैव बीन स्लाइटली बेटर। Because as you are correctly told that 4 year period is slightly less, because 6 months they undergo training and then they are available only for 3.5 years, which is slightly less to get acclimatized to the functioning of the unit and the counter insurgency operations and other war related activities. This period is slightly less. That is a genuine point. So that point, I think. As this scheme progresses, there might be change, because based on the feedback which the army headquarters as well as the government of India would get from the field commanders, I'm sure that this period might be increased. So that is first aspect is this, that this period might be increased. My second point is that this scheme is basically going to serve 2-3 major benefits to the country as well as to the army. As you have told, in army the main advantage would be the younger profile would be available. Presently the average age of infantry jawans is around 35 to 36 years, whereas this would bring in about 4-5 years to 25 to 26 years. Over a period, the Indian army is trying to lower the average age of unit commanders, JCOs as well as the jawans. So this is one concept is there, that this will reduce the age profile. So we'll get more joyful jawans to take part in CI ops or active operations. Second benefit which this will give, a highly disciplined bunch of youth which have been trained, which have enhanced physical fitness, good in teamwork, would be available to the society. Wherever they will go, they will definitely do a much better job than the present youth which is available to these corporate sectors or other service sectors. A chap which has served for 4 years in the army would have definitely inculcated into himself first a feeling of patriotism, physical fitness would definitely be there, discipline would be there, and a clear thought process would emerge in him. So I think these four factors will help the society at large. Third person, which is in general, which we can't hide, is the economic benefit, which is going to be available to the government of India. As you know, India is the second largest force in the world in terms of active service personnel behind China. And it has got a huge land border
which is occupied by two adversaries at both the ends. One side it is China and the other side is Pakistan. Since this government has come, Modi has come, this government has tried to modernize the army by procuring all possible kind of weapon systems, be it aircraft, be it helicopters, be it RT guns, be it missiles, everything they have tried. But still, that is not enough. The money is not available because India is not a cash-rich society where a large amount of money is available to purchase these weapon systems. The weapon systems have to be purchased from the existing funds. And out of total budget of this year, 520,000 crores, roughly about 50% is going to go towards the pay and pensions. So the availability for purchasing these weapon systems is fund for these weapon systems is very, very less. So government, what it is trying, that if it is feasible to reduce the pay and pension components, more and more amount can be diverted towards the modernization of army. As we are aware, in future, more and more war will take place with the help of technology. The physical fight war are going to be very, very less. So this is a good step, provided it is the desired results. I'm sure that this would be a beneficial scheme in longer terms for the society, for the army, and for the country, all three, as well as for the Agni reads also. हाँ कल कीर्ति, अब मैं आपको एक फैक्ट से अप्राइज करूंगा और दर्शकों को भी अप्राइज करूंगा, क्योंकि आज मैंने टीवी पे वो कॉन्फ्रेंस देखी जिसमें यू नो राजनाथ सिंह ने थ्री सर्विस चीफ्स दे यू नो स्टार्टेड दिस स्कीम, उन्होंने अनाउंस किया वहाँ पे। विष्णु सोम जो NDTV का है, उसने एक क्वेश्चन पूछा और क्वेश्चन ये कहा उसने कि इससे ओवरऑल जो पेंशनरी आपका एक्सपेंस है उसमें कितनी सेविंग होगी। तो राजनाथ सिंह ने वहाँ पे जवाब दिया कि हम एक्चुअली सेविंग के लिए ये स्कीम लॉन्च नहीं कर रहे, हमारा जो बेसिक पर्पज है, वी वांट टू हैव ए यूथफुल प्रोफाइल ऑफ द आर्मी और द सर्विसेज फॉर दैट मैटर, एंड सेकेंडली एक जो ट्रेंड मैन पावर है वो कंट्री को अवेलेबल हो जाएगी, बिकॉज ओनली 25% ऑफ देम विल बी रिटेन्ड एज ए रेगुलर सोल्जर इन द सर्विसेज। तो उसके बाद जब ये कमेंट जनरल बख्शी को सुनाया गया तो जनरल बख्शी ने एक बात कही कि इन केस यू आर नॉट शॉर्ट ऑफ मनी देन देर इज नो पॉइंट ऑफ लॉन्चिंग दिस स्कीम। तो मुझे आपका पॉइंट बड़ा वैलिड लगता है कि पेंशन का जो बजट है अपना वो अच्छा खासा हो रखा है और उसकी वजह से कैपिटल एक्सपेंडिचर नहीं हो पा रहा है फौज के लिए, तो दैट पॉइंट इज वेरी वेरी वैलिड। लेकिन अब दो चैलेंजेज आने वाले हैं इसमें, एक तो ये जो अग्निवीर आएंगे इनकी ट्रेनिंग का, बिकॉज इनका ट्रेनिंग का जो ड्यूरेशन है वो कम होगा, दूसरी बात इनका एफिलिएशन यूनिट के साथ कितना होने वाला है, और तीसरा एक्चुअली कर्नल पांडे जिसका मैंने आपको रेफरेंस दिया उसने भी एक पॉइंट दिया एंड आई थिंक दिस पॉइंट इज वेरी वेरी वैलिड, क्योंकि इनमें से काफी लोग ऐसे होंगे जो डे वन से जब ज्वाइन करेंगे सर्विसेज को तो उनका जो एटीट्यूड होना है, एटलीस्ट सिग्निफिकेंट पार्ट ऑफ देम, उनका एटीट्यूड ये होना है कि भाई हमने तो 4 साल बाद जाना ही है, जब 4 साल बाद हमने जाना ही है और यहाँ से हमें कोई निकाल नहीं सकता अनलेस यू बिकम ए डिसिप्लिनरी केस, तो उनका जो एटीट्यूड है या एप्टीट्यूड है वो बिल्कुल चेंज हो जाने वाला है। यू नो समबडी हु इज कमिंग परमानेंटली, उसका एटीट्यूड दूसरा रहता है, नाम नमक निशान एंड ऑल दोज थिंग्स, यू नो यूनिट की लॉयल्टी। तो ये जो यूनिट की लॉयल्टी है ये बिल्डअप करना बहुत मुश्किल हो रखा है, इवन उन सोल्जर्स के लिए भी जो 15-15 साल रहते हैं यूनिटों के अंदर। तो ये जो 4 साल वाले हैं, मैं मानता हूँ कुछ इसमें से तो बिल्कुल ही ऐसे आने वाले हैं, आई डोंट हैव एनी डाउट कि दोज हु आर गोइंग टू बी वंडरफुल सोल्जर्स, बट कई ऐसे भी इसमें से आने वाले हैं जो सिर्फ एक मर्सिनरी एटीट्यूड के साथ, या फिर हमें तो पैसा मिल रहा इसलिए हम आगे, हमारी कोई लॉयल्टी इनके साथ नहीं होनी, 4 साल बाद थैंक यू वेरी मच एंड वी गो ऑफ। अब जनरल बख्शी ने जो दूसरा पॉइंट दिया और ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है दिया उन्होंने, रशिया और यूक्रेन का, जहाँ पे जब वॉर स्टार्ट हुआ तो उस टाइम पे जो नॉविस सोल्जर्स थे, यानी कि 1 साल की ट्रेनिंग या यू नो सेंटर से डायरेक्टली लड़ाई में आ गए, उनकी कैजुअलिटीज बहुत ज़्यादा हुई। एंड जनरल बख्शी का पॉइंट ये है कि भाई हमारा तो एक्टिव बॉर्डर्स हैं और टेक्नोलॉजी, आपका पॉइंट वैलिड है कि फ्यूचर में जो वॉर होंगे वो टेक्नोलॉजी इंटेंसिव होंगे,
लेकिन आज रेफरेंस इज गलवान बैटल, तो चलो वो एक्सेप्शन समझ लो, ऐसी सिचुएशन तो बार बार नहीं आने वाली, बट द पॉइंट इज कि जो फिजिकल एट्रीब्यूट्स हैं, एंड्योरेंस है, वो बहुत काउंट करने वाली है, और उसमें जो इनका यंगर एज प्रोफाइल है वो तो डेफिनेटली हेल्प करेगा, लेकिन जो लैक ऑफ एक्सपीरियंस है वो डेफिनेटली हैम्पर करेगा यूनिट की फंक्शनिंग को, स्पेशली 5 या 6 साल बाद अगर ये स्कीम ऐसे ही चलती रहती है, जब इनका जो रेशो है यूनिट के अंदर, जो फाइटिंग आर्म्स के अंदर इनका रेशो बढ़ जाएगा, जो परमानेंट सोल्जर्स हैं वो कम रह जाएंगे, तो यूनिट का कॉम्बैट पोटेंशियल डेफिनेटली अफेक्ट होने वाला, कर्नल कीर्ति शर्मा, मेरा ये विश्वास है। अब लेट आई हियर योर कमेंट्स। सर, एज फार एज ट्रेनिंग इज कंसर्न सर, आई फील 26 वीक्स ट्रेनिंग इज गुड एनफ टू ट्रेन अ सोल्जर। राइट नाउ द पीरियड इज 44 वीक्स, बट आई एम श्योर के 26 वीक्स पीरियड इज नो लेस। वी वर ट्रेन एज एन ऑफिसर, वी वर गिवन अ ट्रेनिंग ऑफ 24 वीक्स, विच वॉज मोर देन एनफ, एंड इन दोज 24 वीक्स वी आर ऑल्सो टॉट अबाउट वेरियस थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स विच आर नॉट गोइंग टू बी फॉर्मिंग दैट much percentage part of the Jawan's training. So 26 weeks training is no less. That is good enough. The point which you are trying to raise is definitely a period is going to come where the percentage of Agni Veers is going to be more. Maybe around say 60% or 70% of the battalion strength may be of the Agni Veers, and only 30 to 40% might be of the permanent commission officers. But what I feel ke that जवान हु हैज ज्वाइन दीज फोर्सेज एज अग्नि वुड लाइक टू कंटिन्यू इन द डिफेंस फोर्सेस, बेसिकली बिकॉज ऑफ द गुड पे पैकेज, द रिस्पेक्ट इन द सोसाइटी, एंड वेरियस अदर अलाउंसेज एंड द बेनिफिट्स लाइक मेडिकल फैसिलिटीज, कैंटीन फैसिलिटीज, लीव, देयर सो मेनी एडिशनल बेनिफिट्स आर अवेलेबल टू अ सर्विंग सोल्जर। सो दीज अग्निवीर्स वुड लाइक to be part of those 25% who are going to be retained for a permanent position. So that will ensure the motivation level in these Agni Veers. I'm sure a very small percentage, maybe 5%, who might feel that they don't want to continue. Otherwise, most of the Jawans would like to continue into the army. And for them that, they will do whatever is possible to ensure that they are retained in the service. So ensure the motivation at the fitness level. Now you are right ke that youth and inexperience may sometimes create a situation where a person acts out of its you can say ke जोश में कई बार गलत कदम उठा लेता है, एंड जो कि कैजुअलिटी, जैसे आपने बोला कि यूक्रेन में कैजुअलिटीज हो गई है, वो हो सकता है, लेकिन वो किसी के भी साथ हो सकता है। ये एक बंदे की इनवर्ड नेचर होता है। कई बंदे होते हैं दे विल ऑलवेज एक्ट इन मैच्योर एंड सेल्फ रिस्ट्रेंड वे, एंड कई बंदे होते हैं वो जोश में आगे आके कोई ऐसा कदम उठाते हैं जिसमें कि चांसेस ऑफ इंजरी और बुलेट इंजरी आर मोर। आई एम श्योर कि दिस कैन बी ओवरकम एंड दिस इज नॉट गोइंग टू बी मेजर प्रॉब्लम। आफ्टर सर्विंग इन 33 इयर्स इन आर्मी, आई एम श्योर कि we had got a system where whosoever enters into the our field is very soon becomes part of it. It is not that the jawan who has entered today is not put into the patrol or not put into the FDS or not put into night duty, he put into all kind of duties. So it is right now also, agar aapne ek post mein do jawan lagaye hain, it is very much possible ki dono ek saal ki naukri wale ho. Aaj ki tarikh mein aisa ho raha hai जी, हमारी यूनिटों में ऐसा होता है। तो ऐसा नहीं ये देखते हैं वहां पर कि नहीं नहीं जी हम एक साल का बंदा इसको नहीं लगाए। यस, अगर कोई लंबा कोई प्रोजेक्ट हो सकता है वहां सोचें कि भाई चलो हम एक एक्सपीरियंस बंदे को लगाएं, वो इनके साथ भी होगा। सपोज करो कोई एफडीएल डाइसी है, तो जो यूनिट कमांडर है ही वुड ऑलवेज पुट से आउट ऑफ 12 चेयर्स ही वुड लाइक टू पुट 5-6 सीनियर इन एक्सपीरियंस चेयर्स अलोंग विद दोस 8 or 7 or 8 अग्निवीर्स। तो वो जो 4-5 बंदे हैं वो इनको अच्छी तरह से कंट्रोल कर सकते हैं, इनको गाइड कर सकते हैं, इनको मोटिवेट कर सकते हैं, और एक एक्सपीरियंस इज गुड इनफ टू डेवलप द कॉम्बैट लेवल इनटू दिस चैप्स। आई थिंक यू हैव गुड पॉइंट। इट विल टेक सम टाइम बिफोर यू नो दिस स्कीम एक्चुअली स्ट्रीमलाइंड,
और इसमें सर काफी हद तक इस बात पे भी डिपेंडेंस रहेगी कि आफ्टर ऑल 4 साल के बाद इनका सिविल लाइफ में एब्जॉर्प्शन कैसे होता है। और एक जी दूसरा सर इम्पोर्टेंट पॉइंट जो मुझे समझ में आ रहा है कि अभी जो इन्होंने स्कीम में लॉन्च किया है, ओनली 25% ऑफ देम विल बी रिटेन्ड रिटेन सर एज ए परमानेंट सोल्जर। बट यस मे बी दैट यू नो टुमारो इट इज क्वाइट पॉसिबल कि किसी बैच में से उन्होंने कैपेबिलिटी वाइज या एप्टीट्यूड वाइज ज़्यादा लोगों को फिट पाया, उनको रिटेन कर लिया, रिटेन करेंगे सर बिल्कुल सर है ना। इन दैट केस हो सकता है किसी बैच में से 50% रिटेन हो जाए या 60% हो जाए, दैट पॉसिबिलिटी इज ऑलवेज देयर, और किसी बैच में से बिल्कुल कम आ जाए और ओवरऑल वो बोलें कि ठीक है हमने 25% ही होगी। बट इट इज क्वाइट पॉसिबल कि इसमें कॉम्पिटेंस के बेसिस पे लोगों को ये रिटेन करेंगे इन फ्यूचर। जी एक सर पॉइंट मैं एक्चुअली कह रहा था, जब एफिलिएशन से रिलेटेड बात आती है ना, तो काफ़ी हद तक एफिलिएशन इस बात पे भी डिपेंड करता है कि सोल्जर ये देखता है कि मेरे से पहले जो आए थे और जो चले गए जी सर उनके साथ सर्विसेज कैसा बिहेव कर रही है। यानी कि जैसे एक बैच है अभी यू नो 4 साल बाद ये निकला, इस बैच को कुछ लोग बाहर चले गए, तो बाद वाले ये जरूर मॉनिटर करेंगे कि भाई आफ्टर ऑल वो कर क्या रहे हैं, उनके साथ कंट्री कैसा बिहेव कर रहा है। तो अगर इनके एम्प्लॉयमेंट पोटेंशियल अगर अच्छा खासा सिविक स्ट्रीम में डेवलप होता है, तो इन दैट केस नेचुरली फिर इस स्कीम के प्रति भी एफिलिएशन बढ़ जाएगा और प्रॉब्ली उस यूनिट के प्रति भी एफिलिएशन बढ़ जाएगा जिसने उसकी ग्रूमिंग की है। जी सर आई थिंक दिस स्कीम विल कम अप, इट विल टेक सम टाइम, और मे बी जैसा आपने कह रहे थे ना कि 5 साल या 6 साल, उस तरीके से भी सर ये लोग उसको कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं थोड़ा सा, जिससे ड्यूरेशन इंडिविजुअल सोल्जर का वो बढ़ जाए शुरू में। तो आई थिंक दैट वे यू आर राइट। एंड ऑफ कोर्स ट्रेनिंग इंफ्रास्ट्रक्चर पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आने वाला है और ट्रेनिंग की मॉडलिटीज पूरी चेंज होने वाली है, नो डाउट कि आज जो सोल्जर्स आ रहे हैं वो हमारी जनरेशन के कंपैरिजन में काफ़ी अलर्ट हैं, स्पेशली टेन जी प्लस सर टू वाले, तो उनको हो सकता है कि इट इज़ क्वाइट पॉसिबल कि एनवायरनमेंट के प्रति वो ज़्यादा सेंसिटिव हों और ट्रेनिंग रिक्वायरमेंट भी उनके डिफरेंट हों और वो जल्दी ट्रेन हो जाए। तो आई थिंक तो दैट्स मैं इसमें एक पॉइंट बोलना चाहूंगा सर, जो आप बोल रहे थे कि अगर आप देखें तो इसमें जो रिक्रूटमेंट की एज है वो 17.5 साल से 21 साल, हाँ तो रफली 4 साल के बाद अगर आप मैक्सिमम एज भी 21 साल लेते हो तो 25 साल की उम्र में ये बंदे बाहर चले जाए, जो कि एक नॉर्मल रिक्रूटमेंट एज है, चाहे वो पैरामिलिट्री फोर्सेस की हो, चाहे पुलिस की हो, चाहे किसी और जगह की हो। उनके साथ जो नए लड़के कम्पीट करेंगे उन्होंने बिल्कुल भी, उनके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है किसी तरीके का, उनकी फिजिकल फिटनेस नहीं है, उनको टीम वर्क के बारे में जानकारी नहीं है, उनको लीडरशिप के बारे में जानकारी नहीं है। वेरे ये जो 4 लड़के आएंगे इनको 4 साल इन्होंने एक्सपीरियंस, कोई जो भी इनको रिक्रूट करने वाला होगा आई एम श्योर कि ही वुड डेफिनेटली गिव प्रेफरेंस टू शेफ्स एज कम्पेयर टू ए रॉ यूथ। दैट इज आई एम टॉकिंग अबाउट द ओनली दी फोर्सेज is the police forces and paramilitary forces. Similarly, I have spoken to few chaps about who are in corporate sector. They say any day we would prefer a chap who has served for 4 years in army as compared to a youth. They say any day because जो बंदे उनके पास आते हैं उनमें discipline नाम की कोई चीज ही नहीं। अरे आज का यूथ है जो गांव से आ रहा है या छोटे शहरों से आ रहा है, उसके अंदर discipline नाम की कोई चीज है ही नहीं। तो वो ये के बंदे 4 साल जिनके डिसिप्लिन में उन्होंने नौकरी की है, तो वो तो हमारे लिए बून है एक्चुअली। हर एक सोसाइटी, हर एक कॉर्पोरेट चाहता है वो बंदे जो कि उसकी जो भी लेट डाउन रेगुलेशंस है उनको फॉलो करें, तो वो इस बात के लिए आई एम श्योर कि इनको बेनिफिट मिलने वाला है ना। गवर्नमेंट को इनके नहीं कर सकती रिक्रूटमेंट बिकॉज रिक्रूटमेंट इज द स्टेट लेवल, पैरामिलिट्री फोर्सेस जो है या पुलिस का जो है स्टेट लेवल रिक्रूटमेंट होता है। सिमिलरली जो कॉर्पोरेट है वो अपने लेवल पे रिक्रूट करेंगे, बट इनको जो है 6 साल इन्होंने नौकरी की होगी उतना इनको एज में रिलैक्सेशन मिलेगा। और अभी मैं पढ़ रहा था पिछले साल एक एयरफोर्स का जवान आईएएस के लिए क्वालिफाई किया उसने, एक इस साल एक ऑफिसर जो कि उसका प्रमोशन नहीं हुआ फुल कर्नल के लिए, यूएस क्वालिफाइड फॉर आईएएस ऑफिसर। सो यू सी द आर्मी ऑलवेज गिव्स यू सो मेनी qualities which a person may not recognize, but the person who is looking from outside definitely recognizes. Moment you are outside,
outside, a civilian will recognize that you are from the forge. How? That is here in your conduct, in how you communicate, how you walk, how you talk. That is how you give a feeling to the other chap that you are from army. So that these chaps will definitely be advantages to the society. And I'm sure there might be certain changes. I'm sure that there might be, as you are telling, what I personally feel, the percentage of retainees may increase to say about 40%, 50%. Average, the unit commanders may decide that 30% permanent is less, so why not have it around 50%? That is feasible. Similarly, the term of employment may increase to say 5 years or 6 years. That is also feasible. Awesome. There are new skills where these changes are bound to come based on the inputs received. So you should not feel that this is a scheme, is a rigid scheme. It cannot be changed. It can be changed depending upon the feedback which comes from the field commanders. Okay, I think that's a very fair opinion, Colonel Kirti. That's a very fair opinion and fair evaluation. So we look forward for the implementation of this scheme, and let me see how this moves. But I am sure government has given a very keen thought on the overall issue. And no doubt, जो capital expenditure के लिए services के पास कुछ न कुछ, you know, advantage. वो तो major guiding force तो वही है सर. हाँ. हाँ, वो तो है. So thank you, Colonel Kirti. Thank you so much. It is my pleasure, sir. Yeah, pleasure interacting with you. You just heard Colonel Kirti and discussion of mine. It's obviously out of box thinking. It's not that this sort of scheme has not been introduced in other countries, but in a different way. We have got a different requirement. India has got a different requirement. But overall, I think this out of box thinking is going to work for Indian Defence Services. There is no doubt about that. Profile of the services will be younger. The officers and the JCOs and the Jawans who stay there, they will have better service prospects, and this will be overall beneficial to the country and the defense services as such. Thank you so much. I hope you liked the discussion. I will see you in next video. But jaane se pehle, please like, share and subscribe.